हेलो फ्रेंड्स, आज मैं कर रही हूँ ज्वेलरी की अनबॉक्सिंग जो मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाई है और ये मुझे 90 रुपीज़ में पड़ी है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसी है। जो मैंने एक्सपेक्ट किया ये वैसी है या नहीं है। ये कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में आई है जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। इसमें 3 पीस है, आई थिंक ये मांग टीका। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ब्यूटीफुल इयरिंग है ये, और इसके साथ है एक बिल्कुल सेम इसी की तरह मांग टीका, और ये है इसका नेक पीस। ओवरऑल ज्वेलरी बहुत अच्छी है। ये भी 90 रुपीज़ में बहुत अच्छी डील है।